सो हो गया, जैसा कि मेरा यूट्यूब का सेकंड लॉन्ग वीडियो है जो कि पिग फार्मिंग से रिलेटिव मैं वीडियो बनाता हूँ। मैं एक किसान का बेटा हूँ। तो आज हम अपने फार्म का टूर कराने वाले हैं जो कि अभी बन रहा है, और मिस्त्री ना मिलने की वजह से हम घर के लोग मिलकर फार्म को जोड़ रहे हैं। हमारे पापा मिस्त्री भी हैं पहले के। तो आइएगा, इस वीडियो में अपने फार्म का टूर कराएंगे और सारी चीज़ों को विस्तार से आपको समझाने का पूरा प्रयास करेंगे। तो है दोस्तों, जैसा कि हम लोग की तरफ प्रकृति का काफ़ी सौंदर्य है, ये पहाड़ और पेड़ों से हम घिरे हुए हैं। और वो वहाँ पे हमारा दूर फार्म है जो मड़ई का दिख रहा है, इसके और पीछे जो बड़ा सा पेड़ है पीपल का, उसके पीछे हमारा फार्म है। दोस्तों अभी मैं जा रहा हूँ, अभी तो पैदल ही हूँ, जा रहा हूँ। और जाने के बाद आपको दिखाऊंगा कि क्या क्या वहाँ पे सुविधाएं हैं और क्या क्या पिग फार्मिंग के लिए सुविधाएं होनी चाहिए। इस वीडियो में इन्हीं सब का हम बात करेंगे आज। है दोस्तों, जैसा कि हम लोग अपने फार्म पे आ चुके हैं और यहाँ पे का नज़ारा दिखाने वाले हैं कि अभी लगभग कितना काम कंप्लीट हुआ है। वीडियो में पूरा बने रहिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये बालू है जो कि 3 टाली गिरवाया गया है, और ये ईंटें हैं जो कि हमारे फार्म में यूज होने वाले हैं, जो कि इनका क्वांटिटी की बात करें तो 4000 ईंटें हैं। और दोस्तों आइए और आपको पास से विज़िट करवाते हैं। दोस्तों 2 दिन काम चला है, अभी 2 दिन में लगभग आपको दिखा दे रहे हैं कितना जुड़ैया हो चुका है हमारे पिग फार्म का। दोस्तों आइए दिखाते हैं। तो दोस्तों ये साइड का दीवार है जिसको 5 इंची का बोला जाता है। तो यहाँ से लेकर पूरा यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ तक पूरा हुआ है और यहाँ से यहाँ तक हुआ है। तो 2 दिन में लगभग पापा ने और 2 लेबर ने साथ में मिलकर इतना ही काम किया है। दोस्तों आज काम बंद है, कल से काम फिर स्टार्ट हो जाएगा फार्म पे। देख सकते हैं आप पूरा 100 पिग्स का फार्म बन। दोस्तों जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि हम लोग का फार्म इतना तक बन गया है और आगे भी इसमें काम चलने वाला है। आज के लिए काम बंद है, कल से फिर प्रातः इसमें काम लग जाएगा। दोस्तों काफ़ी मेहनत हम लोग कर रहे हैं, हमारे मेहनत के लिए एक लाइक कमेंट सब्सक्राइब तो बनता है। तो दोस्तों कर दो यार, ताकि हम लोग को भी कुछ मोटिवेशन मिले, कर दो। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा व्यू हमारे फार्म का। एंड ये पोखरा हमने खनवाया है जो कि फिश फार्मिंग के लिए खनवाया है। इसमें हम फिश का भी पालन करने वाला है जो कि सुअर के बीट से तैयार होगा। इस पर हम खर्चा नहीं करने वाला है क्योंकि सूअरों का जो मल होगा उसी से हम इन लोगों को तैयार करेंगे। तो पोखरा भी हम लोगों ने काफ़ी वीडियो में हमारे आप देख सकते हैं, वीडियो बनाए हैं इसके बारे में, देख सकते हैं चैनल पे हमारे। और ये बगल में जो पटवाएँ हैं माटी, इसमें इसके बारे में बताएं, इस पर क्या होने वाला है। इस पर दोस्तों हम लोग मुर्गा पालन करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग का काम स्टार्टिंग और नया है, तो ऐसे ही हमारा वीडियो देखते रहिए और हमें सपोर्ट कीजिए। और ऐसे ही मस्त मस्त जानकारी वाला वीडियो हम लाते रहेंगे। और खर्च की बात करें तो दोस्तों अभी कैलकुलेशन सब नहीं हुआ है क्योंकि अधूरा काम है। हालांकि कैलकुलेशन हुआ है बट अधूरा काम है, तो आपको ऐसे नहीं बता सकते हैं क्योंकि आपको अधूरा नॉलेज नहीं देना है हमको। तो कैलकुलेशन की बात करें तो फार्म बनने के बाद सारा कैलकुलेशन आपको हम बता देंगे, उसमें भी एक लॉन्ग अच्छा सा वीडियो लाएंगे और पूरा कैलकुलेशन उसमें बता देंगे डिटेल में। तो दोस्तों ऐसे ही नॉलेज की वीडियो लेने के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली परिवार में शेयर कीजिए। और अगर आप भी पिग फार्मिंग में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमारे स्क्रीन पर नंबर शो हो रहा है, आप देख सकते हैं और हमसे संपर्क कर सकते हैं, पिग फार्मिंग के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे ही और नॉलेज की वीडियो में, तब तक के लिए बाय।